बच्चों ये क्या है? जी चूजा। चूजा। चूजा किसका बच्चा होता है? मुर्गी का। ये मुर्गी का बच्चा है। इसका रंग कैसा है? पीला। पीला। आंखें कैसी हैं? दो। काली। आंखें कैसी हैं? काली। और कितनी है? दो हैं। जी। और चोंच? वन। और इसके पैर कितने हैं? टू हैं। जी। अब चूजा किधर देख रहा है? नीचे देख रहा है। ये देख रहा है मुझे कहीं से कोई दाना खाने को मिल जाए, जी। है ना? जी। भूख लगी है, देखो देख रहा है नीचे, जमीन की तरफ देख रहा है, ढूंढ रहा है क्या है। अच्छा लग रहा है बच्चों पीछे? चूजा अच्छा लग रहा है? ओके, क्लैप करो फिर चूजे को देख के सब। डर जाएगा चूजा फिर।